दोस्तों आप अगर मदरबोर्ड रिपेयर करते हो तो कभी ना कभी आपके पास इस कंडीशन का भी आपके पास मदरबोर्ड आया होगा जो कि बैटरी पे चलता है। जब हम चार्जर लगाते हैं तो चार्जर कनेक्ट ही नहीं होता है। यहाँ देखिए ये बैटरी न्यू बैटरी है। इस बैटरी को जब कस्टमर ने कनेक्ट किया तो यहाँ पर बैटरी बैकअप पे तो हमारा लैपटॉप ऑन हो गया, लेकिन जैसे ही हम चार्जर लगाते हैं तो वहाँ पर चार्जर कनेक्ट नहीं होता है। वहाँ पर कस्टमर ने चार्जर भी बदली करके देखा और बैटरी भी नया लगा के देखा, फिर भी सेम इशू है। यहाँ पर मैं आपको चार्जर लगा के बताता हूँ। जहाँ पर ये मेरा चार्जर है और इस चार्जर को मैं जब कनेक्ट करता हूँ तो यहाँ चार्जर पर आप देखिए कि जैसे ही मैंने कनेक्ट किया तो यहाँ पर चार्जर की लाइट जो है बंद हो गया। चार्जर ओके है, लेकिन ये बंद होने का रीजन क्या है, इस कंडीशन को हम कैसे रिपेयर करेंगे, क्या इसमें प्रॉब्लम होगा, वो आज सारी चीजें हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा और कोई भी चीजें हिडन नहीं होगी। सारी चीजें मैं स्टेप बाय स्टेप स्कीमेटिक्स का यूज करके आपको सारी चीजें डिटेल में समझाकर इस बोर्ड को हम आज रिपेयर करेंगे। यहाँ पर मैं चार्ज बैटरी निकाल देता हूँ, डिस्प्ले डिस्कनेक्ट कर देता हूँ, डिस्प्ले हटा देता हूँ। अब यहाँ पर हमारे पास सिर्फ बोर्ड है। यहाँ पर हमको क्या करना है कि सबसे पहले बैटरी का जो कनेक्टर है उस कनेक्टर पर हमको वोल्टेज चेक करना है। यहाँ पर मैं मशीन लगाता हूँ। यहाँ पर मैंने मशीन लगाया। अब मशीन देखिए वहाँ पे 0.007 आ रहा है, मतलब हमारा चार्जर, हमारा जो मशीन है वो कनेक्ट हो गया है। अब यहाँ पर हम कनेक्टर पे वोल्टेज चेक करेंगे। इसका जो पॉजिटिव पिन होता है वहाँ पर हम वोल्टेज चेक करेंगे। तो यहाँ पर जब वोल्टेज मैंने चेक किया तो यहाँ देखिए 19 वोल्ट आ रहा है। मतलब ये है कि बैटरी का जो वोल्टेज होता है चार्जिंग का वो 10 से 14 वोल्ट 13 वोल्ट के आसपास होता है, लेकिन यहाँ पर जो है हमारा 19 वोल्ट आ रहा है। मतलब ये है कि हाँ, यहाँ पर ये चार्जर का वोल्टेज जो है डायरेक्ट इस पे आ रहा है, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए हमारा जो है ओरिजिनल जो चार्जर है उसका लाइट ऑफ हो रहा था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बैटरी का भी वोल्टेज बोर्ड में आ रहा है और प्लस इस ओरिजिनल चार्जर का भी वोल्टेज इसी कनेक्टर पे आ रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा था कि हमारा जो ये एडेप्टर है, ये एडेप्टर को रिवर्स वोल्ट मिल रहा था, जिस वजह से यहाँ पर ये लाइट जो है ऑफ हो जा रही थी। यहाँ का 19 वोल्ट जो है वो आना बंद हो जा रहा था, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए। तो चलिए हम यहाँ पर चेक करते हैं कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ जो है शॉर्ट है। तो अगर मैं यहाँ पर बताऊँ, चार्जर निकाल लेता हूँ। यहाँ पर मैं जूम करूँ तो इस कनेक्टर के पास एक तो कॉइल लगा है, फिर यहाँ पर देखिए एक 0 ohms का रजिस्टर है और फिर यहाँ पर कॉइल दिया। मतलब ये जो कॉइल है, ये कॉइल इस कनेक्टर पे वोल्टेज देता है बैटरी चार्ज करने के लिए। यहाँ पर मैं टच करो CLR पे तो CLR पे हमारा कौन सा वोल्ट आता है, चार्जर का वोल्टेज आता है जब हम चार्जर लगाते हैं। और जैसे ही हम चार्जर निकाल देते हैं तो CLR पे बैटरी का वोल्टेज जाता है। तो यहाँ CLR से इस कनेक्टर पे शॉर्ट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं टच करता हूँ। पहले मैं डायोड मोड पे रख लेता हूँ। अब यहाँ पर हम चेक करेंगे कि यहाँ पर शॉर्ट है क्या। तो अगर मैं टच कर रहा हूँ तो यहाँ देखिए CLR से इस कनेक्टर पे शॉर्ट दिखा रहा है, जो कि यहाँ पे शॉर्ट नहीं होना चाहिए। यहाँ पे कुछ मल्टीमीटर के यहाँ पे ऊपर यहाँ पर इम्पिडेंस दिखाना चाहिए मल्टीमीटर पे, लेकिन यहाँ पर हमारा क्या दिखा रहा है, शॉर्ट दिखा रहा है। अब यहाँ पर हम चेक करेंगे कि क्या चीज़ शॉर्ट है। तो सबसे पहले मैं मॉसफेट चेक करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये मॉसफेट हमारा शॉर्ट है, एक मॉसफेट। और हम चेक करेंगे, ये देखिए 2 मॉसफेट। और यहाँ पे चेक करेंगे इस मॉसफेट को, तो ये मॉसफेट शॉर्ट नहीं है, हमारा 0.400 के आसपास आ रहा है, ओके है। फिर ये मॉसफेट चेक करेंगे, ये देखिए ये भी मॉसफेट शॉर्ट है। और यहाँ हम चेक करेंगे तो ये भी हमारा ओके 500 के आसपास आ रहा है। मतलब हमारा 1 2 और यहाँ पे ये वाला 3, 3 मॉसफेट शॉर्ट है। अब 3 मॉसफेट हमारा शॉर्ट है तो इसको हम बदली करेंगे तो शायद हो सकता है कि हमारा चार्ज होना चालू हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर मैं आपको ये वीडियो के ज़रिए से आपको मैं चीज़ें सिखाऊंगा, समझाऊंगा। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको मैं समझाता हूँ। आ जाते हैं इसके लिए स्कीमेटिक्स पे। यहाँ पर देखिए इस बोर्ड का स्कीमेटिक्स है। तो इस बोर्ड के स्कीमेटिक्स में हमको सबसे पहले क्या चेक करना है, तो हमको ट्रेस करने से पहले हमको शुरुआत से चेक करना होगा। मीन्स हमारे विंड सेक्शन से, जहाँ से हमारा चार्जर ये जाता है। इस DC जैक के कनेक्टर को हम सर्च मारेंगे इसमें, तो इसका पार्ट नंबर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं PJPDC1। तो इस नाम को, इस लोकेशन नाम को, लोकेशन नंबर को हम क्या करेंगे, स्कीमेटिक में सर्च मारेंगे PJPDC और फिर कर देंगे सर्च। यहाँ पर मैंने सर्च किया तो यहाँ पर देखिए 2 ऑप्शन है। एक तो यहाँ पे सिलेक्ट हुआ डायग्राम पे और फिर इसके नीचे सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ देखिए हमारा जो है DC जैक जो यहाँ पे सिलेक्ट हो गया। अब DC जैक सिलेक्ट हुआ तो इसका पॉजिटिव पिन ढूंढेंगे। पॉजिटिव पिन कौन सा है हमारा, ये 1 नंबर पिन जो है
ये कहाँ पर गया है, PSID का बना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो है वोल्ट PSID में इशू नहीं है। यहाँ पर हमारा इशू ये है कि हमारा 19 वोल्ट ये कनेक्टर का वोल्ट जो है हमारा डायरेक्ट बैटरी कनेक्टर पे जा रहा है ना। तो हमको इसको ही फॉलो करना है, प्रॉब्लम यहाँ पर है। तो यहाँ पॉजिटिव पिन कौन सा है, पिन नंबर 4 और पिन नंबर 5। पिन नंबर 4 देखिए यहाँ पे होते हुए इस पॉइंट पे जॉइंट हुआ है। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से होते हुए इस कॉइल पे गया है, कॉइल से होते हुए यहाँ पर देखिए ये नाम से आया है। तो हम क्या करेंगे, ये नाम को हम क्या करेंगे, सर्च करेंगे। तो इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ, इसको किया कॉपी और यहाँ पे मैं करूँगा सर्च। यहाँ पे सर्च करने के बाद यहाँ पर देखिए ढेर सारा जो है नाम आ गया है, लिस्ट आ गया है। तो 1 बाय 1 हम सर्च करेंगे। जहाँ पर हमारा 2 मॉसफेट दिखेगा वहाँ पर हम रुकेंगे। यहाँ पर देखिए ये जो सिलेक्ट हो रहा है ये IC का विन दिखा रहा है, तो ये हमको नहीं सिलेक्ट करना। हमको विन सेक्शन को ढूंढना है जहाँ पर 2 मॉसफेट विन के होते हैं। तो यहाँ पर मैं ढूंढूंगा, तो नीचे सिलेक्ट करते हुए जाऊंगा तो यहाँ देखिए जैसे मैं बोल रहा था 2 मॉसफेट, तो ये देखिए ये 2 मॉसफेट यहाँ पर है। इसको मैं कर दूंगा यहाँ पर। अब यहाँ देखिए दोस्तों, इसके पहले मैं एक चीज़ और आपको मैं समझाने के लिए एक चीज़ कर लेता हूँ। बोर्ड पर आएंगे, यहाँ पर मैं ये काम करूँगा कि यहाँ पर जितने भी मॉसफेट हमारे शॉर्ट थे उनके ना मैं यहाँ पर नाम लिख लूँगा बुक में, ताकि आपको चीज़ें समझाने में ईजी हो। तो सबसे पहले मैं जो शॉर्ट है उस मॉसफेट का मैं नाम लिखूँगा। तो सबसे पहले मेरे ख्याल से ये मॉसफेट शॉर्ट था, तो इस पर मैं टच करता हूँ। तो यहाँ देखिए ये हमारा शॉर्ट है, तो इसका नाम क्या है, PQ101। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा PQ101। फिर हमारा सेकंड कौन सा था, शायद ये वाला था, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। तो ये देखिए ये हमारा शॉर्ट है, तो इसका नाम क्या है, PQ108। यहाँ पे मैं लिखूँगा PQ108। और फिर ये वाला शॉर्ट नहीं है, ये वाला शॉर्ट है शायद, इस पर मैं क्लिक करूँगा। तो ये देखिए PQ102। तो ये हमारा 102। ये हमारे 3 मॉसफेट यहाँ पर शॉर्ट दिखा रहे हैं। तो चलिए इसको समझने के लिए मैं स्कीमेटिक्स पर आ जाता हूँ आपको समझाने के लिए। तो अगर मैं देखूँ तो ये हमारे विन, आप लोगों को तो पता ही है, मेरा पिछले वीडियो विन पे ही था, तो आप लोगों को पता होगा कि विन में 2 मॉसफेट होते हैं। तो यहाँ पर भी देखिए विन है, तो यहाँ पर भी 2 मॉसफेट है। 2 मॉसफेट में से पहला तो ये PQ100 है और यहाँ पर जो है PQ101 है। अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊँ बुक में, तो यहाँ देखिए ये हमारा PQ101 जो है यहाँ पे शॉर्ट है, जो कि हमको हमारा जो है ये विन का ही मॉसफेट है। अब सबसे पहले यहाँ अगर आप गौर से देखें तो हमारा जो गेट नहीं बन रहा है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे गेट पे वोल्टेज नहीं है, तभी भी हमारा यहाँ का 19 वोल्ट जो है, यहाँ का 19 वोल्ट यहाँ पर आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि यहाँ अगर आप गौर से देखें तो यहाँ देखिए इसका एरो इस तरफ है, मतलब ऐसा एरो है। तो यहाँ का वोल्टेज जो है यहाँ पे पास होगा, क्योंकि एरो जो है इस तरफ दिया हुआ है ना, इस तरफ दिया हुआ है। तो एरो यहाँ से वोल्टेज यहाँ पे पास होगा। ये डायोड है, ठीक है, ये डायोड है, इसके अंदर डायोड होता है मॉसफेट के अंदर। तो ये डायोड का एरो इस तरफ है, तो मतलब यहाँ का वोल्टेज यहाँ पे पास होगा, अगर गेट पे वोल्टेज नहीं भी होगा तो, ठीक है। ये N चैनल का बता रहा हूँ। यहाँ पर तो देखिए P चैनल है, तो P चैनल का उल्टा क्या हो गया हमारा, यहाँ पे वोल्टेज नहीं होगा, मतलब यहाँ पे P चैनल पर अगर वोल्टेज कम होगा, जैसे कि 9 वोल्ट, 10 वोल्ट, 11 वोल्ट है ना, अगर इतना वोल्ट होगा तो यहाँ पर ये पास होगा। लेकिन इस डायोड का मुंह जो है इस तरफ है, तो अगर यहाँ पे वोल्टेज हाई भी रहेगा ना, तो यहाँ पर ये वोल्टेज को पास करेगा। ध्यान रखिए, आपको मैं पिछले वीडियो में ही बताया हूँ कि P चैनल में, N चैनल में गेट पे वोल्टेज होगा तो पास होगा, अब P चैनल में गेट पे वोल्टेज नहीं होगा तब पास होगा, ठीक है। अगर आपको नहीं पता है मॉसफेट P चैनल N चैनल, तो मेरे मॉसफेट के क्लास को जाके आप तुरंत वहाँ जाके देख लीजिए, फिर आगे बढ़िए, वहाँ पे आपको डीप में नॉलेज दिया हूँ। तो यहाँ पे वोल्टेज गेट पे नहीं भी होगा तो हमारा वोल्टेज पास होगा, और होगा भी तभी भी पास होगा, क्योंकि इसका जो एरो है इस तरफ है। तो यहाँ पर हमारा 19 वोल्ट आ गया। अब 19 वोल्ट यहाँ पे आने के बाद, अब अगर यहाँ पर देखिए तो ये भी P चैनल है। क्यों मैं बता रहा हूँ, क्योंकि इसका एरो देखो गेट के अपोजिट है। ये गेट है हमारा, ये जो गेट है, ये जो है ना, ये गेट है, इसके अपोजिट है, तो हमारा ये भी P चैनल है। अब ये P चैनल जो है दोस्तों, इसका डायोड का मुंह देखिए इस तरफ है, इस तरफ, किस तरफ है, इस तरफ है। यहाँ पे हमारा 19 वोल्ट है, ठीक है। अब इसका मुंह जो है, एरो जो है इस तरफ, तो ये क्या करेगा, ये इस 19 वोल्ट को ब्लॉक करके रखेगा। यहाँ पर ये ब्लॉक करके रखेगा जब
यहाँ पे वोल्टेज कम नहीं होता है, 9 वोल्ट, 10 वोल्ट, 11 वोल्ट, 12 वोल्ट नहीं होता है, तब तक ये वोल्टेज को यहाँ पे ब्लॉक करेगा। जैसे ही 10 वोल्ट, 11 वोल्ट, 9 वोल्ट आया इस तरफ, तो ये क्या करेगा, इस 19 वोल्ट को क्या करेगा, इस तरफ आने देगा। ठीक है, आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ। पी चैनल में वोल्टेज नहीं होना चाहिए, मतलब कम होना चाहिए, इनपुट से कम होना चाहिए। तो ये हमारा इनपुट है, इनपुट से अगर यहाँ पे कम वोल्टेज होगा, 9 वोल्ट होगा, 19 की जगह 9 वोल्ट होगा इस गेट पे, तो हमारा यहाँ का वोल्टेज यहाँ पे पास होने देगा। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये जो मॉसफेट है ये शॉर्ट हो चुका है, इसके इंटरनल डायोड जो है ये डायोड शॉर्ट हो गया है। शॉर्ट होने की वजह से हमारा डायरेक्ट वोल्टेज कहाँ आ रहा है, इस तरफ आ रहा है। तो इस तरफ आ रहा है मतलब हमारा CLR पे वोल्टेज आ रहा होगा। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पर इस गेट पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे वोल्टेज क्या बन रहा है और CLR पे वोल्टेज क्या बन रहा है। तो बोर्ड पे आते हैं, यहाँ पर मैं चार्जर लगाता हूँ यहाँ पे चार्जर लगाया मैंने। अब हम क्या करेंगे कि उस मॉसफेट के गेट पे चेक करेंगे। वोल्टेज रेंज पे सेट कर दिया, ब्लैक प्रोब को ग्राउंड किया। अब यहाँ पर जो 101 है, इसका पिन नंबर एक ये है, एक ये है, तो 1 2 3 जो है हमारा सोर्स है। ठीक है, और ये 4 नंबर हमारा गेट है। तो इसे गेट पे मैं रखता हूँ, तो वोल्टेज देखते हैं। ये देखिए कितना वोल्ट आ रहा है, 19 वोल्ट के आसपास आ रहा है। ठीक है, 18.96 मतलब 19 वोल्ट आ रहा है। तो जब यहाँ पे 19 वोल्ट आ रहा है, इस इनपुट के वोल्टेज का सेम आ रहा है, तो यहाँ पर ये पास नहीं करना चाहिए जो, लेकिन यहाँ पर शॉर्ट होने की वजह से ये पास कर रहा है। अब जैसे कि हमने पहला मॉसफेट देखे थे जो कि इसका डायोड इस तरफ है, तो यहाँ पर गेट पे वोल्टेज 19 भी रहेगा तब भी ये पास करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ का डायोड का मुंह इस तरफ है, तो ये पास करेगा। तो यहाँ पे इसके गेट पे मैं टच करता हूँ, तो यहाँ देखिए हमारा यहाँ पर 19 वोल्ट आ रहा है, फिर भी ये पास करेगा, फिर भी ये क्या करेगा, पास करेगा, क्योंकि डायोड का मुंह इस तरफ है। अब यहाँ तक तो वोल्टेज आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे इस मॉसफेट को ब्लॉक करना चाहिए, लेकिन ये ब्लॉक नहीं कर रहा है, जो कि इस गेट पे जो वोल्टेज है उसके हिसाब से इस मॉसफेट को ब्लॉक करना चाहिए। क्योंकि यहाँ पे 19 वोल्ट आ रहा है, यहाँ पे अगर 9 वोल्ट 10 वोल्ट होता तब इसको यहाँ पे पास करना चाहिए, लेकिन 19 वोल्ट होने के बाद भी यहाँ पर ये वोल्टेज को क्या कर रहा है, पास कर रहा है। अब ये वोल्टेज को पास कर रहा है, तो यहाँ पर हमारा CLR पे भी 19 वोल्ट आएगा। ये देखिए 19 वोल्ट आ गया। ठीक है, तो चलिए आगे का मैं स्टेप्स आगे का भी एक्सप्लेन करता हूँ। अब यहाँ पर 19 वोल्ट आ गया, जैसे कि मैंने आपको समझाया, इस CLR पे हमारा 19 वोल्ट आ गया, ये शॉर्ट होने की वजह से। अब यहाँ पर शॉर्ट हुआ, अब हमारा क्या शॉर्ट हो रहा है, आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ पर PQ 108 भी शॉर्ट हो रहा है हमारा, और PQ 102 भी शॉर्ट हो रहा है। तो चलिए इन दोनों को हम चेक कर लेते हैं, PQ 108 102। यहाँ आगे बढ़ेंगे, तो आगे बढ़ने के बाद यहाँ देखिए, यहाँ पर एक पॉइंट आया है, आपको मैं समझाता हूँ। ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं B+, यहाँ से हमारा जो है क्या होता है कि बोर्ड के जितने भी सेक्शन है, जैसे VRM सेक्शन, स्टेप डाउन सेक्शन, जितने भी हमारे बोर्ड में सेक्शन है, वहाँ पर ये इस पॉइंट का जो है वोल्टेज जो है हमारे बोर्ड में जाता है, जो कि ये CLR के इस तरफ से। जब हमारा चार्जर लगता है तो यहाँ B+ की जगह कितना वोल्ट बनता है, यहाँ पे बनता है 19 वोल्ट। जैसे हम चार्जर निकाल लेते हैं तो फिर यहाँ पर आ जाता है 12 वोल्ट। अब यहाँ पे 12 वोल्ट आता है किसका, बैटरी का, जब हमारा बैटरी लगा होता है। जैसे हम चार्जर निकाल देते हैं तो यहाँ पे हमारा बैटरी का वोल्ट आता है। जैसे चार्जर लगाते हैं तो बैटरी का वोल्टेज जो है बंद हो जाता है, यहाँ पर कौन सा वोल्टेज आ जाता है, चार्जर का वोल्टेज। लेकिन इस कंडीशन में हमारा चार्जर कनेक्ट नहीं हो रहा, सिर्फ बैटरी का वोल्टेज ही वहाँ पे जा रहा है। तो चलिए हम इस लॉजिक को समझते हैं। तो जब आप समझ जाओगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। यहाँ पर अगर मैं जूम आउट करके समझाऊँ तो यहाँ देखिए, ये जो IC है ये हमारी कौन सी IC है, ये वाली, ये चार्जिंग IC है। ये चार्जिंग IC के साथ ये दो मॉसफेट कनेक्ट है। ये दो मॉसफेट किस लिए है, ये स्विचिंग करके क्या करता है कि इस रजिस्टर से 0 ओम के रजिस्टर से क्या करेगा, बैटरी को चार्ज करेगा। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि हमारा 19 वोल्ट जो है यहाँ से डायरेक्ट होते हुए यहाँ पर बैटरी पे डायरेक्ट 19 वोल्ट आ रहा है। ठीक है, जो कि यहाँ पर 19 वोल्ट होना नहीं चाहिए। यहाँ पे बैटरी लगी है तो ही बैटरी का ही सिर्फ इस पॉइंट पे वोल्ट होना चाहिए, ना कि चार्जिंग का। तो हमारा शॉर्टिंग कौन सा था, 102 108। तो अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं तो ये देखिए,
यहाँ से होते हुए हमारा बैटरी, हमारा जो चार्जर का जो वोल्टेज है, यहाँ से होते हुए इसको क्रॉस करके यहाँ पे वोल्टेज बन रहा है। मतलब ये हमारा 102 है, देखिए ये 102 है। तो ये क्या कर रहा था, शॉर्ट हो गया था। शॉर्ट होने की वजह से क्या कर रहा था कि यहाँ का जो 19 वोल्ट है वो डायरेक्ट हमारे किस पे आ रहा था, कनेक्टर पे, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर मैं आपको यहाँ जूम करके दिखाऊं, यहाँ देखिए इसका जो डायोड का मुंह है, ये देखिए ये मॉसफेट के अंदर डायोड होता है, तो डायोड का मुंह देखिए इस तरफ है, मतलब इस तरफ ऐसा है ना, ऐसा है। तो यहाँ पे समझिए 19 वोल्ट मैंने चार्जर लगाया, तो यहाँ पे 19 वोल्ट आया। तो ये 19 वोल्ट जो है यहीं तक ही रहेगा, इस तरफ नहीं आएगा। इस तरफ क्या होगा, नहीं आएगा। लेकिन ये मॉसफेट शॉर्ट होने की वजह से डायरेक्ट इस पे वोल्टेज आ रहा है। अगर मैं इसका वर्किंग प्रोसेस दिखाऊं, तो इसमें वर्किंग प्रोसेस जो इसका है, इसका जो गेट है, ये गेट कौन प्रोसेस कर रहा है, हमारा चार्जिंग आईसी। जब हमारा यहाँ पे चार्जर लगा होगा, यहाँ पे 19 वोल्ट होगा, चार्जर लगा होगा, तो यहाँ पे क्या करेगा, हाई वोल्ट कर देगा। मत यहाँ का वोल्टेज इस तरफ नहीं आएगा, इसको ब्लॉक करके रखेगा। जैसे हम चार्जर को निकाल देंगे, मान लीजिए यहाँ पे मैंने चार्जर निकाल दिया, तो यहाँ पे क्या वोल्ट बन जाएगा, 12 वोल्ट। अब 12 वोल्ट जैसे ही बनेगा, तो ये जो इसका गेट जो है चार्जिंग आईसी क्या कर देगा, यहाँ पे 9 वोल्ट जनरेट कर देगा, ताकि यहाँ का जो बैटरी का वोल्टेज है वो पूरी तरह से इस तरफ बूस्ट करे। और जैसे ही यहाँ पे चार्जर लगा, 19 वोल्ट आया, तो यहाँ पर क्या कर देगा, इस 9 वोल्ट की जगह पे क्या कर देगा, हमारा चार्जिंग आईसी 19 वोल्ट कर देगा। और जैसे 19 वोल्ट होगा, क्या होगा हमारा, ये समझ, ये पी चैनल है हमारा, देखिए यहाँ पे पी चैनल है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। पी चैनल में क्या होगा, जैसे 19 वोल्ट आएगा, तो यहाँ का चार्जर, मतलब चार्जर का वोल्टेज जो है यहाँ पे ब्लॉक रहेगा, इस तरफ आने नहीं देगा। इतना समझे आपने। तो यहाँ पर ये भी हमारा शॉर्ट है, जिस वजह से डायरेक्ट चार्जर का वोल्टेज हमारे बैटरी कनेक्टर पे आ रहा है। अब हमारा यहाँ पर एक और मॉसफेट जो है वो शॉर्ट था, वो कौन सा था, 108। तो यहाँ पर मैं 108 ढूंढूं, तो यहाँ देखिए ये हमारा 108 है, जो कि हमारा जो ये चार्जिंग आईसी है, ये चार्जिंग आईसी इसको स्विचिंग करके, इन दोनों मॉसफेट को स्विच करके क्या जनरेट करता है, ये जनरेट करता है हमारा बैटरी का वोल्टेज। मतलब बैटरी को चार्ज करने का वोल्टेज यहाँ पर ये मॉसफेट जो है ये जनरेट करता है। लेकिन यहाँ पर क्या हो गया कि हमारा PQ 108 शॉर्ट हो गया है। जैसे कि हमने मल्टीमीटर में भी चेक किए, तो ये क्या हो गया, हमारा शॉर्ट हो गया। अब यहाँ से भी क्या हो रहा है हमारा, यहाँ देखिए ऊपर आइए, यहाँ देखिए हमारा जो B+ का वोल्टेज, यहाँ देखिए यहाँ पर हमारा चार्जिंग का वोल्टेज आ रहा था ना, यहाँ पर आ रहा था ना 19 वोल्ट, तो यहाँ पर होते हुए, यहाँ से होते हुए, देखिए यहाँ से होते हुए इस तरफ, इस जगह, किस जगह आया है, हमारे इस मॉसफेट पे आया है। देखिए इस मॉसफेट पे ही आया, तो ये मॉसफेट भी हमारा शॉर्ट है। अब ये हमारा कौन सा चैनल है, यहाँ देखिए गेट की तरफ एरो है, मतलब ये हमारा कौन सा चैनल है, एन चैनल है। और इन दोनों का अगर देखें, तो ये देखिए गेट के अपोजिट है एरो, तो ये हमारा कौन सा मॉसफेट है, ये पी चैनल है। ठीक है, तो यहाँ पर ये भी शॉर्ट है, तो क्या हो रहा है, शॉर्ट होने की वजह से यहाँ देखिए, यहाँ से भी वोल्टेज 19 वोल्ट इस पे जा रहा है, और यहाँ से भी 19 वोल्ट इस पे जा रहा है। मतलब आप समझ गए होंगे कि मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, कि हमारा जो कनेक्टर पे वोल्टेज जो 18-19 वोल्ट आ रहा था, वो इन तीनों के शॉर्ट होने की वजह से यहाँ पे वोल्टेज आ रहा था। तो चलिए हम क्या करेंगे, इसको, इसको और इसको, ये तीनों को बदल करके हम चेक करेंगे कि हमारा जो वोल्टेज जो है वो सही होता है नहीं, हमारा बोर्ड जो है वो सही होता है या नहीं। तो चलिए बोर्ड पे आते हैं। यहाँ पर मैं जल्दी से तीनों को चेंज कर देता हूँ। याद रखिए पी चैनल का जो है नंबर कोई भी हो, आईसी मॉसफेट कोई भी हो, लेकिन पी चैनल होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि आपको नंबर सेम ही हो। ठीक है, अगर आपके पास नहीं है सेम नंबर का, तो हम पी चैनल का मॉसफेट कोई भी नंबर का लगा सकते हैं। ये दोनों पी चैनल है, और 108 जो है वो जो है एन चैनल है। तो चलिए जल्दी से हम इन तीनों को चेंज करते हैं। यहाँ पे पेस्ट लगा के, दोस्तों आप लोगों के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ, काफ़ी मेहनत लगती है, तो दोस्तों प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप फाइनेंशियली कंडीशन में अच्छे हो तो मुझे सपोर्ट कर सकते हो। आपके सपोर्ट के वजह से ही मैं वीडियो बनाने में काफ़ी कॉन्फिडेंस रहता हूँ। तो यहाँ पर ये मॉसफेट निकल गया है। यहाँ पर मेरे पास एक मॉसफेट है पी चैनल का। ये सब जो है मॉसफेट एक आपको स्क्रैप बोर्ड में मिल जाएंगे। तो ज़रूरी है, आप अगर चिप लेवल रिपेयरिंग करते हैं तो आपके पास
मॉसफेट स्क्रैप मदरबोर्ड होना ज़रूरी है। PQ101 है, ये भी हमारा पी चैनल है, तो इसे भी मैं चेंज करूँगा। अब यहाँ पर मैंने 2 पी चैनल लगा दिया हूँ। अब ये जो है 108 जो है ये एन चैनल था, इसे भी चेंज कर देते हैं। यहाँ पर ये स्क्रैप बोर्ड है, तो स्क्रैप बोर्ड काफ़ी इम्पोर्टेंट है, रखना ज़रूरी है हमारे को, क्योंकि एक बोर्ड से काफ़ी सारे काम हो जाते हैं हमारे। तो जितने आपके पास स्क्रैप बोर्ड होंगे उतना ही आपको चीज़ें ईजी होगी। मैंने एन चैनल को भी लगा दिया हूँ। यहाँ पर मैंने तीनों मॉसफेट लगा दिया हूँ। अब एक बार के लिए मैं चेक कर लेता हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ पे शॉर्टिंग हट चुकी है, यहाँ से भी शॉर्टिंग हट चुकी है, और यहाँ से भी शॉर्टिंग हट चुकी है। और अगर मैं यहाँ पर इस कनेक्टर को चेक करूँ ग्राउंड से, तो यहाँ से ग्राउंड का भी शॉर्टिंग यहाँ पर नहीं है। ठीक है, ग्राउंड से भी शॉर्टिंग यहाँ पर नहीं है, मतलब यहाँ पर अब हमारा 19 वोल्ट नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पर मैं जूम आउट करता हूँ थोड़ा सा। अब यहाँ पर मैं चार्जर लगाऊंगा। यहाँ पर मैंने चार्जर लगा दिया। चार्जर लगाने के बाद वहाँ ऊपर देखिए 0.0087 आ रहा है। अब यहाँ पर मैं वोल्टेज चेक करूँगा, वोल्टेज जनरेटर सेट कर दूँ। अब यहाँ पर मैं चेक करूँगा कि हमारे जो कनेक्टर पर 19 वोल्ट आ रहा था वो बंद हुआ या नहीं। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे हमारा कनेक्टर पे जो वोल्ट है वो अब नहीं आ रहा है, जो कि पहले शुरुआत में 19 वोल्ट के आसपास आ रहा था। अब यहाँ पर वो वोल्ट नहीं आ रहा है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे कि हम बैटरी लगाएंगे और फिर क्या वोल्ट बनता है वो देखेंगे। तो यहाँ मैं चार्जर निकालता हूँ और कैमरे को जूम आउट करता हूँ। इन तीनों मॉसफेट को हटा के यहाँ पर मैं बैटरी लगा दिया। अब बैटरी लगाने के बाद ज़रा बैटरी का वोल्टेज चेक करेंगे आ रहा है या नहीं। ये देखिए, कॉइल पे हमारा बैटरी का वोल्ट आ रहा है। इसको थोड़ा जूम करता हूँ, तो यहाँ पर बैटरी का वोल्ट हमारा 11 वोल्ट आ रहा है। अब इस CLR पे चेक करेंगे। यहाँ पर देखिए CLR पे हमारा वोल्टेज 11 वोल्ट आ रहा है, मतलब CLR से हमारे पूरे बोर्ड में वोल्टेज जाता है ना, तो वो वोल्टेज हमारा 11-12 वोल्ट बैटरी का वो अब बोर्ड पे जा रहा है। अब इस जगह पे जैसे ही मैं चार्जर लगाऊंगा तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, चार्जर का वोल्ट आना चाहिए। तो चलिए मैं यहाँ पर चार्जर लगाता हूँ। यहाँ पर मैं ओरिजिनल चार्जर लगाता हूँ डेल का। इस कनेक्टर पे मैं चार्जर लगाया। चार्जर लगाने के बाद अब यहाँ पर देखते हैं CLR पे क्या वोल्ट बनता है। यहाँ पे टच करता हूँ, ये देखो 19 वोल्ट आया। मतलब हमारा जो है 19 वोल्ट इस कनेक्टर पे नहीं आना चाहिए, किसके, चार्जिंग के। तो ये देखिए यहाँ पे 11 वोल्ट बन रहा है, ठीक है, और CLR पे कितना बन रहा है, 19 वोल्ट बन रहा है, ठीक है। अब जैसे ही मैं चार्जर निकालूंगा तो यहाँ पे कितना वोल्ट बनना चाहिए, 11 वोल्ट। चार्जर निकाला, ये देखिए 11 वोल्ट बना। और जैसे मैं चार्जर लगाऊंगा, ये देखिए जैसे मैं चार्जर लगाने जा रहा हूँ, ये देखिए चार्जर लगाया, चार्जर जैसे ही लगाया ये देखिए 19 वोल्ट बन गया। मतलब यहाँ पर हमारा अब बोर्ड ओके हो गया है। बोर्ड ओके हो गया। अब हम डिस्प्ले लगा के देखेंगे कि हमारा जो है बैटरी चार्ज होना चालू किया या नहीं। तो यहाँ मैं जल्दी से डिस्प्ले लगा लेता हूँ, इसे जूम आउट करता हूँ, स्क्रीन के ऊपर बोर्ड रख देता हूँ। यहाँ पे SSD लगा दिया, SSD लगा दिया। यहाँ पे मैंने बैटरी कनेक्ट कर दिया हूँ। अब यहाँ पे मैं ऑन करूँगा। यहाँ पर मैंने ऑन किया, देखिए यहाँ पे फैन स्पिन हो रहा है। अब इसे चालू होने देते हैं। सॉरी, कनेक्टर नहीं लगाया डिस्प्ले का। याद रखिए बैटरी निकाल के ही डिस्प्ले कनेक्टर लगाइएगा। ऑन करता हूँ, यहाँ पे डिस्प्ले आ गया है हमारा। यहाँ देखिए हमारा लैपटॉप जो है वो ऑन हो चुका है और बैटरी का भी सिंबल यहाँ दिखा रहा है। अब यहाँ पर मैं चार्जर का जो ओरिजिनल अडेप्टर है जो है चार्जर का, वो मैं कनेक्ट करूँगा। तो यहाँ पे मैंने कनेक्ट किया, ये देखिए हमारा जो चार्जर जो है कनेक्ट हो गया है, यहाँ आप देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए कि हमारा चार्जर की लाइट जो है वो कंटिन्यू जल रही है, मतलब हमारा कनेक्टर जो है, हमारा जो चार्जर वो कनेक्ट हो चुका है इस बोर्ड में। तो आपको मैंने एकदम डिटेल में एक्सप्लेन किया दोस्तों। यहाँ पर हमारा बोर्ड रिपेयर हो गया है। अब यहाँ पर एक बार के लिए मैं परसेंटेज चेक करूँगा। थोड़ा सा मैं नीचे लेता हूँ, बोर्ड को ऊपर लेता हूँ ताकि परसेंटेज दिखे। यहाँ देखिए मैंने बोर्ड को थोड़ा सा ऊपर ले लिया हूँ। बोर्ड को ऊपर लेने के बाद यहाँ देखिए अभी हमारा 50% है और 45 मिनट्स फुल चार्ज के लिए लेगा। यहाँ पे ये इंडिकेटर दिखा रहा है, मतलब हमारा बैटरी जो है चार्ज होने लगा है। तो 1% आगे बढ़ेगा तो हम समझ जाएंगे कि हमारा बैटरी जो चार्ज होना चालू किया है। तो थोड़ा सा रुकेंगे हम। यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पे 2% बढ़ गया है, मतलब हमारा बैटरी जो है चार्ज होना चालू हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से बोर्ड हम, अगर चार्जिंग ऐसा केस आए आपके पास चार्जिंग रिलेटेड, तो हम इस तरह से बोर्ड को रिपेयर करेंगे। आपको मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया हूँ सारी चीज़ें। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू। मेंबरशिप ज़रूर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में।